चाहे आप महिला हो या पुरुष, ये डिवाइस स्लीपर के नाक पर लगाने के लिए है जो स्नोरिंग को रिड्यूस कर देता है। इसमें मैग्नेट्स होते हैं जो नाक के मसल्स को ओपन करते हैं और एयर फ्लो को इम्प्रूव करते हैं, जिससे स्नोरिंग कम हो जाती है। इसका यूज करना भी बहुत ही आसान है। इसे बस आपको क्लिप की तरह नाक पर यूज करना है और देखिए कैसे ये नींद को डिस्टर्बेंस फ्री बना देता है। तो आप भी चाहते हैं अपने और अपने साथी की नींद को बेहतर बनाना, तो ऑर्डर कीजिए आज ये प्रोडक्ट www.deodab.com से।